नमस्ते, मैं कांचन ठोमरे आपके लिए हेल्थ वेल्थ चैनल में नया वीडियो लेकर आई हूँ। अभी ये वीडियो का टॉपिक है कि YouTube से हमें एक मिस्टर बनवारी लाल गुप्ता जी का कॉल आया था। उनकी सांस फूल रही थी और उनको चलने में बैठने में दिक्कत आ रही थी और हल्के से चक्कर भी इनको आते थे। तो इन्होंने YouTube के वीडियो देखने के बाद हमें कांटेक्ट किया था और ये हमें बोरिवली के वेस्टिज ऑफिस में आकर मिले थे। तब इनका इरादा कोई भी ज्वाइनिंग कराने का इरादा नहीं था, उन्हें सिर्फ प्रोडक्ट चाहिए थे। तो हमारी टीम से ही मिस्टर अमित एंड मिस्टर सिद्धार्थ जी ने इन्हें प्रोडक्ट बताए विस्तार से और इनको अगर रजिस्ट्रेशन कराने के बाद इनको क्या फ़ायदा हो सकता है, कैसे कम कीमत पे वेस्टिज के सप्लीमेंट मिल सकते हैं, ये भी उन्होंने कहा। वो जानकारी लेने के बाद इन्होंने हमारे टीम के साथ रजिस्ट्रेशन भी किया और इनको सारे फ़ायदे मिले उसी के साथ। और उन्होंने एक हफ्ता भर ये प्रोडक्ट यूज़ किए। लगभग हमें इनका तीसरे दिन ही कॉल आ गया, मिस्टर अमित जी को भी आया और मुझे भी आया कि मुझे बहुत राहत मिल रही है। और हफ्ता भर में अगले संडे को एक संडे को इन्होंने प्रोडक्ट लिए और अगले संडे को ये वापस आके बोरिवली ऑफिस में हमें मिले। इनके साथ और लोगों को ये बोरिवली ऑफिस में लेके आए थे और इन्होंने ये वीडियो हमें यहाँ पे दिया है कि इनको कितना अच्छा रिजल्ट आया है। तो इन्हीं के जुबानी आप ये सुन लीजिए। धन्यवाद। बनवारी लाल गुप्ता है, मैं वासी दुर्बे में रहता हूँ। मुझे बुखार और दम का बीमारी था। मैं ज़्यादा बोल नहीं पाता था, ज़्यादा चल नहीं पाता था और मैं डॉक्टर से दवा लिया, इलाज लिया, नहीं ठीक हो रहा था। उसके बाद मैं यहाँ आया इस ऑफिस में। यहाँ मैंने कंचन मैडम से मिला, उन्होंने हमको प्रोडक्ट दिलाए और मुझे बहुत फ़ायदा हुआ, अच्छा हुआ। सर कौन से प्रोडक्ट लिए? फ्लैक्स ऑयल, LRG9, फुट पैच और नाम नहीं याद है, रेस्पो केयर। हाँ, रेस्पो केयर। ओके। अभी कितने दिन हुए सर लेके? मैडम एक हफ्ता हुआ मुझे लेके। कितना ठीक लग रहा है? अभी मुझे 80% बहुत फ़ायदा हुआ है। ओके। चक्कर आते थे वो कम हो हाँ, गए? चक्कर आता था वो भी कम हुआ है। सिर दर्द होता वो चक्कर कम हुआ है। सांस फूलती थी वो? हाँ, सांस फूलता था वो भी अच्छा हुआ है। ओके, धन्यवाद सर।